दोस्तों ये चाइनीज आदमी इस बुजुर्ग आदमी से कुछ इस जैसा नया बनाने को कहता है और वो भी उसे धमका कर वो चला जाता है। दोस्तों ये आदमी चले जाने के बाद ये बुजुर्ग आदमी एक तार की मदद से ऐसा चीज बनाने वाला है जिसे आपने कल्पना भी नहीं किया होगा। तो दोस्तों जब तक ये बन रहा है तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों इस टाइप का कुछ बन चुका है। तो दोस्तों उसके बाद बुजुर्ग आदमी उसे ये चीज दे देता है। दोस्तों ये क्या चीज है, इसका नाम क्या है मुझे तो नहीं पता, आप कमेंट करके बता दीजिए मुझे।